اے آسمان پر بھورے بادلوں میں بجلی کی طرح چمکنے والی دھنک، اے آسمان کے تاروں تمہاری خوشنما چمک، اے بلند پہاڑوں کی آسمان سے باتیں کرنے والی دھندلی چوٹیوں، اے پہاڑ کے عالی شان درختوں، اے اونچے اونچے ٹیلوں کے دلکش بیل بوٹوں، تم بنسبت ہمارے پاس کے درختوں اور سرسبز کھیتوں اور لہراتی ہوئی نہروں کے کیوں زیادہ خوشنما معلوم ہوتے ہو؟ اس لیے کہ ہم سے بہت دور ہو۔ اس دوری ہی نے تم کو یہ خوبصورتی بخشی ہے، اس دوری ہی سے تمہارا نیلا رنگ ہماری آنکھوں کو بھایا ہے۔ تو ہماری زندگی میں بھی جو چیز بہت دور ہے وہی ہم کو زیادہ خوش کرنے والی ہے۔ وہ چیز کیا ہے؟ کیا عقل ہے جس کو سب لوگ سب سے اعلیٰ سمجھتے ہیں؟ کیا وہ ہم کو آئندہ کی خوشی کا یقین دلا سکتی ہے؟ ہرگز نہیں۔ اس کا میدان تو نہایت تنگ ہے، بڑی دوڑ دھوپ کرے تو نیچر تک اس کی رسائی ہے جو سب کے سامنے ہے۔ او نورانی چہرے والے یقین کی اکلوتی خوبصورت بیٹی امید، یہ خدائی روشنی تیرے ہی ساتھ ہے۔ تو ہی ہماری مصیبت کے وقتوں میں ہم کو تسلی دیتی ہے، تو ہی ہمارے آڑے وقتوں میں ہماری مدد کرتی ہے۔ تیری ہی بدولت نہایت دور دراز خوشیاں ہم کو نہایت ہی پاس نظر آتی ہیں۔ تیرے ہی سہارے سے زندگی کی مشکل گھاٹیاں ہم طے کرتے ہیں۔ تیرے ہی سبب سے ہمارے خوابیدہ خیال جاگتے ہیں۔ تیری ہی برکت سے خوشی کے لیے نام آوری کے لیے بہادری کے لیے فیاضی کے لیے محبت کے لیے نیکی تیار ہے۔ انسان کی تمام خوبیاں اور ساری نیکیاں تیری ہی تابع اور تیری ہی فرما بردار ہیں۔ وہ پہلا گنہگار انسان جب شیطان کے چنگل میں پھنسا اور تمام نیکیوں نے اس کو چھوڑا اور تمام بدیوں نے اس کو گھیرا، تو صرف تو ہی اس کے ساتھ رہی۔ تو ہی نے اس نا امید کو نا امید ہونے نہیں دیا، تو ہی نے اس موت میں پھنسے دل کو مرنے نہیں دیا، تو ہی نے اس کو ذلت سے نکالا اور پھر اس کو اس اعلیٰ درجے پر پہنچایا جہاں کے فرشتوں نے اس کو سجدہ کیا تھا۔ اس نیک نبی کو جس نے سینکڑوں برس اپنی قوم کے ہاتھ سے مصیبت اٹھائی اور مار پیٹ سے ہی تیرا ہی خوبصورت چہرہ تسلی دینے والا تھا۔ وہ پہلا ناخدا جب کہ طوفان کی موجوں میں بہا جاتا تھا اور بجز مایوسی کے کچھ اور نظر نہیں آتا تھا، تو ہی اس طوفان میں اس کی کشتی کھینچنے والی اور اس کا بیڑا پار لگانے والی تھی۔ تیرے ہی نام سے جودی پہاڑ کی مبارک چوٹی کو عزت ہے، زیتون کی ہری ٹہنی کو جو وفادار کبوتر کی چونچ میں وصل کے پیغام کی طرح پہنچی، جو کچھ برکت ہے تیری ہی بدولت ہے۔ اے آسمانوں کی روشنی اور اے نا امیدوں کی تسلی امید، تیرے ہی شاداب اور سرسبز باغ سے ہر ایک محنت کا پھل ملتا ہے، تیرے ہی پاس ہر درد کی دوا ہے، تجھ ہی سے ہر ایک رنج میں آسودگی ہے۔ عقل کے ویران جنگلوں میں بھٹکتے تھکا ہوا مسافر تیرے ہی گھنے باغ کے سرسبز درختوں کے سایہ کو ڈھونڈتا ہے۔ وہاں کی ٹھنڈی ہوا، خوش الحان جانوروں کے راگ، بہتی نہروں کی لہریں اس کے دل کو راحت دیتی ہیں، اس کے مرے ہوئے خیالات کو پھر زندہ کر دیتی ہیں۔ تمام فکریں دل سے دور ہوتی ہیں اور دور دراز زمانہ کی خیالی خوشیاں سب آموجود ہوتی ہیں۔ دیکھ، نادان بے بس بچہ گہوارے میں سوتا ہے، اس کی مصیبت زدہ ماں اپنے دھندے میں لگی ہوئی ہے اور اس گہوارے کی ڈوری بھی ہلاتی جاتی ہے، ہاتھ کام میں اور دل بچے میں ہے، اور زبان سے اس کو یوں لوری دیتی ہے، سو رہ میرے بچے سو رہ، اے اپنے باپ کی مورت اور میرے دل کی ٹھنڈک سو رہ، اے میرے دل کی کومپل سو رہ، بڑھ اور پھل پھول تجھ پر کبھی خزاں نہ آنے پاوے، تیری ٹہنی میں کوئی خار کبھی نہ پھوٹے، کوئی کٹھن گھڑی تجھ کو نہ آوے، کوئی مصیبت جو تیرے ماں باپ نے بھگتی تو نہ دیکھے، سو رہ میرے بچے سو رہ، میری آنکھوں کے نور اور میرے دل کے سرور میرے بچے سو رہ،
तेरा मुखड़ा चांद से भी ज़्यादा रोशन होगा, तेरी खसलत तेरे बाप से भी अच्छी होगी, तेरी शोहरत, तेरी लयाकत, तेरी मोहब्बत जो तू हमसे करेगा आखिरकार हमारे दिल को तसल्ली देगी। तेरी हंसी हमारे अंधेरे घर का उजाला होगी, तेरी प्यारी प्यारी बातें हमारे गम को दूर करेंगी, तेरी आवाज़ हमारे लिए खुश आइंद रागनियाँ होंगी। सो रहे मेरे बच्चे, सो रहे, ऐ हमारी उम्मीदों के पौधे, सो रहे। बोलो, जब इस दुनिया में हम तुमसे जुदा हो जावेंगे तो तुम क्या करोगे? तुम हमारी बेजान लाश के पास खड़े होगे, तुम पूछोगे और हम कुछ ना बोलेंगे, तुम रोओगे और हम कुछ न रहम करेंगे। ऐ मेरे प्यारे रोने वाले, तुम हमारे ढेर पर आकर हमारी रूह को खुश करोगे। आह, हम न होंगे और तुम हमारी यादगारी में आंसू बहाओगे। अपनी माँ का मोहब्बत भरा चेहरा, अपने बाप की नूरानी सूरत याद करोगे। आह, हमको यही रंज है कि उस वक्त हमारी मोहब्बत याद करके तुम रंजीदा होगे। सो रहे मेरे बच्चे, सो रहे, सो रहे मेरे बाले, सो रहे। ये उम्मीद की खुशियाँ माँ को उस वक्त थीं जबकि बच्चा गूंगा भी नहीं कर सकता था, मगर जब वो ज़रा और बड़ा हुआ और मासूम हंसी से अपनी माँ के दिल को शाद करने लगा और अम्मा अम्मा कहना सीखा, उसकी प्यारी आवाज़ अधूरे लफ्ज़ों में उसकी माँ के कान में पहुँचने लगी। आंसुओं से अपनी माँ की आतिश मोहब्बत को भड़काने के काबिल हुआ। फिर मकतब से उसको सरोकार पड़ा। रात को अपनी माँ के सामने दिन का पढ़ा हुआ सबक गमज़दा दिल से सुनाने लगा, और जबकि वो तारों की छाँव में उठकर हाथ मुंह धोकर अपने माँ बाप के साथ सुबह की नमाज में खड़ा होने लगा और अपने बेगुनाह दिल, बेगुनाह ज़बान से, बेरिया ख्याल से खुदा का नाम पुकारने लगा, तो उम्मीद की खुशियाँ और किस कदर ज़्यादा हो गईं। उसके माँ बाप इस मासूम सीना से सच्ची हमदर्दी देखकर कितने खुश होते हैं, और हमारी प्यारी उम्मीद तू ही है जो महद से लहद तक हमारे साथ रहती है। देखो, वो बुढ़ा आँखों से अंधा अपने घर में बैठा रोता है। उसका प्यारा बेटा भेड़ों के रेवड़ में से गायब हो गया है। वो उसको ढूंढता है पर वो नहीं मिलता। मायूस है पर उम्मीद नहीं टूटी। लहू भरा दांतों फटा कुर्ता देखता है पर मिलने से ना उम्मीद नहीं। फाकों से खुश्क है, गम से जार निजार है। रोते रोते आंखें सफ़ेद हो गई हैं। कोई खुशी उसके साथ नहीं है, मगर सिर्फ एक उम्मीद है जिसने उसको वसल की उम्मीद में ज़िंदा और इस ख्याल में खुश रखा है। देख, वो बेगुनाह कैदी अंधेरे कुएं में 7 तह खानों में बंद है। उसका सूरज का सा चमकने वाला चेहरा जर्द है। बेयार व दयार, गैर कौम, गैर मज़हब के लोगों के हाथ में कैद है। बूढ़े बाप का गम उसकी रूह को सदमा पहुंचाता है। अजीज़ भाई की जुदाई उसके दिल को गमगीन रखती है। कैद खाने की मुसीबत, उसकी तन्हाई, उस घर का अंधेरा और उस पर अपनी बेगुनाही का ख्याल उसको निहायत रंजीदा रखता है। उस वक्त कोई उसका साथी नहीं है, मगर ऐ हमेशा ज़िंदा रहने वाली उम्मीद, तुझ ही में उसकी खुशी है। वो दिलावर सिपाही लड़ाई के मैदान में खड़ा है। कूच पर कूच करते थक गया है। हज़ारों ख़तरे दरपेश हैं, मगर सब में तक़वियत तुझ ही से है। लड़ाई के मैदान में जबकि बहादुरों की सफ़ें चुपचाप खड़ी होती हैं और लड़ाई का मैदान एक सुनसान का आलम होता है, दिलों में अजीब किस्म की खौफ मिली हुई जुर्रत होती है। और जबकि लड़ाई का वक्त आता है और लड़ाई के बिगल की आवाज़ बहादुर सिपाही के कान में पहुंचती है और वो आंख उठाकर निहायत बहादुरी से बिल्कुल बेखौफ होकर लड़ाई के मैदान को देखता है, और जबकि बिजली सी चमकने वाली तलवारें और संगीनें उसकी नज़र के सामने होती हैं और बादल की सी कड़कने वाली और आतशी पहाड़ की सी आग बरसाने वाली तोपों की आवाज़ सुनता है, और जबकि अपने साथी को खून में लिथड़ा हुआ ज़मीन पर पड़ा हुआ देखता है, तो ऐ बहादुरों की कुव्वत बाजू और ऐ बहादुरी की माँ, तेरे ही सबब से फतह मंदी का ख्याल उनके दिलों को तक़वियत देता है। उनका कान
नक्कारा में से तेरे ही नगमे की आवाज़ सुनता है। वो कौमी भलाई का प्यासा अपनी कौम की भलाई की फ़िक्र करता है। दिन रात अपने दिल को जलाता है, हर वक्त भलाई की तदबीरें ढूंढता है। उनकी तलाश में दूर दराज का सफ़र इख्तियार करता है, यगानों बेगानों से मिलता है, हर एक की बोलचाल में अपना मतलब ढूंढता है। मुश्किल के वक्त एक बड़ी मायूसी से मदद मांगता है। जिनकी भलाई चाहता है उन्हीं को दुश्मन पाता है। शहरी वहशी बताते हैं, दोस्त आशना दीवाना कहते हैं, आलिम फाजिल कुफ्र के फतवों का डर दिखाते हैं, भाई बंद अजीज़ अकारिब सब समझाते हैं और फिर ये शेर पढ़कर चुप हो रहते हैं। वो भला किसकी बात माने हैं, भाई सैयद तो कुछ दीवाने हैं। साथ ही साथ देते हैं मगर हाँ हाँ कर कर, मेहनत और दिलसोजी से दूर रहकर। बहुत सी हमदर्दी करते हैं पर कोठी कुठले से अलग कर कर। दिल हर वक्त बेकरार है, किसी को अपना सा नहीं पाता, किसी पर दिल नहीं ठहरता। मगर ऐ बेकरार दिलों की राहत और ऐ शिकस्ता खातिरों की तक़वियत, तू ही हरदम हमारे साथ है। तू ही हमारे दिल की तसल्ली है, तू ही हमारी कठिन मंजिलों की साथी है। तेरी ही तक़वियत से हम अपनी मंजिल मकसूद तक पहुँचेंगे। तेरे ही सबब गौहरे मुराद को पावेंगे और हमारे दिल की अजीज़ और हमारे मेहदी की प्यारी उम्मीद, तू हमेशा हमारे दिल की तसल्ली रहे। ऐ हमेशा ज़िंदा रहने वाली उम्मीद, जबकि ज़िंदगी का चराग़ टिमटिमाता है और दुनियावी हयात का आफ़ताब लबे बाम होता है। हाथ पाँव में गर्मी नहीं रहती, रंग फ़क हो जाता है, मुँह पर मुर्दनी छाती है। हवा हवा में, पानी पानी में, मिट्टी मिट्टी में मिलने को होती है, तो तेरे ही सहारे से वो कठिन घड़ी आसान होती है। उस वक्त उस जर्द चेहरे और आहिस्ता आहिस्ता हिलते हुए होंठों और बेख्याल बंद होती हुई आँखों और गफलत के दरिया में डूबते हुए दिल को तेरी यादगारी होती है। तेरा नूरानी चेहरा दिखाई देता है, तेरी सदा कान में आती है और एक नई रूह और ताज़ा खुशी हासिल होती है और एक नई लाजवाल ज़िंदगी की, जिसमें एक हमेशा रहने वाली खुशी होगी, उम्मीद होती है। ये तकलीफ़ का वक्त तेरे सबब से हमारे लिए मौसम बहार की आमद का ज़माना हो जाता है। इस लाजवाल खुशी की उम्मीद तमाम दुनियावी रंजों और जिस्मानी तकलीफ़ों को भुला देती है और गम की शाम को खुशी की सुबह से बदल देती है। गो के मौत हरदम जिताती है कि मरना बहुत खौफनाक चीज़ है। ओ हमारी आँखों से छुपी हुई दूसरी दुनिया, जिसमें हमको हमेशा रहना है, जहाँ सूरज की किरण और ज़माने की लहर भी नहीं पहुँचती। तेरी राह 3 चीज़ों से तय होती है। 1 ईमान के तोशे, 2 उम्मीद के हादी और 3 मौत की सवारी से। मगर इन सब में जिसको सबसे ज़्यादा क़ुव्वत है, वो ईमान की खूबसूरत बेटी है, जिसका प्यारा नाम उम्मीद है। लोग कहते हैं कि बेयकीनों को मौत की कठिन घड़ी में कुछ उम्मीद नहीं होती, मगर मैं देखता हूँ कि तेरी बादशाहत वहाँ भी है। क़यामत पर यकीन न करने वाला समझता है कि तमाम ज़िंदगी की तकलीफ़ों का अब ख़ातिमा है और फिर किसी तकलीफ़ के होने की तवक्को नहीं है। वो अपने इस आने वाले ज़माने की उम्मीद में निहायत बुर्दबारी से और रंजों के ज़माने के अखीर होने की खुशी में निहायत बशाशत से ये शेर पढ़ता हुआ जान देता है। बेक़द्र हर सुकुन रोहत बुवाद बिनगर तफावत रो, दोیدن رفتن استادن نشستن خفتن و مردن.